ये बच्चा भाग कर आता है और इस मटका को इस पत्थर की चीज में छुपा देता है और खुद भी छुप जाता है। तभी वहाँ ये लड़के आते हैं और कहते हैं, अंकल आपने यहाँ से बच्चे को भागते देखा है? तब ये आदमी कहता है, मैंने किसी बच्चे को नहीं देखा। फिर ये लड़का कहता है, अंकल आपको पता है? तो हमें बता दें, उस बच्चे के पास एक बहुत ही कीमती चीज है जो वो चोरी करके लाया है। तब ये आदमी कहता है, मुझे काम करने दो, मैंने कोई बच्चा नहीं देखा, भागो यहाँ से। फिर ये दोनों लड़के चले जाते हैं। तब ये बच्चा बाहर आकर कहता है, अब ये सारा कीमती माल मेरा हो गया अंकल, आपकी बहुत मेहरबानी, आपने मुझे बचा लिया। ये बोलकर जाने लगता है। तो ये आदमी कहता है, मैंने तेरी जान बचाई है, इस मटके में क्या है? तब ये बच्चा कहता है, अंकल इस मटके में राजाओं के जमाने के सोने के सिक्के हैं। फिर ये आदमी कहता है, तुम छोटे हो, तुमसे कोई मटका छीन लेगा, तुम मटका को मुझे बेच दो, ये लो पैसे और ये मटका मेरे हवाले कर दो। फिर ये बच्चा मटका इसे दे देता है और पैसे लेकर चला जाता है। फिर ये आदमी मटका को लेकर यहाँ आ जाता है। अब मटका में से जो निकला उसे देकर आपके भी होश उड़ जाएंगे, लेकिन उससे पहले सानी बाबा का नाम लेकर वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मटका में तो कुछ नहीं निकलता।